छोटे बच्चों को लेके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक एडवाइजरी जारी की है। इस एडवाइजरी के हिसाब से 2 साल से कम एज के बच्चों को कफ सिरप बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। कुछ दिन पहले मध्य प्रदेश और राजस्थान में 11 बच्चों की मौत हो चुकी है सिर्फ और सिर्फ कफ सिरप पीने की वजह से। एज अ न्यूट्रिशनिस्ट एंड अ मदर, जब मेरा बच्चा बीमार होता है तो उसके लिए मैं जो भी प्रिकॉशंस लेती हूँ और जो न्यूट्रिशियस फूड मैं उसको खाने के लिए देती हूँ, वो सारी चीज़ें मैंने इस वीडियो में कवर की है। इट वर्क्स फॉर माई बेबी, यू कैन ऑल्सो ट्राई इट। मूँग दाल खिचड़ी मेरी फ़ेवरेट है जब मेरा बच्चा बीमार होता है, क्योंकि मूँग दाल जो है वो एक अच्छा सोर्स है प्रोटीन का जो ईज़िली डाइजेस्ट होता है। राइस एक बहुत सॉफ्ट एनर्जी सोर्स है जो टमी फ्रेंडली हम राइस को कह सकते हैं। घी अगेन लुब्रिकेट्स थ्रोट, टर्मरिक, जीरा, गार्लिक, नेचुरल एंटीबैक्टीरियल एंड डिकंजेस्टेंट। तुलसी के पत्ते और अजवाइन पानी में बॉईल करके बच्चे को दे सकते हैं विच क्लियर स्ट्रेस। मैंने सूजी के उपमा में तुलसी के पत्ते भी बारीक करके डाले हैं। तुलसी हैज नेचुरल एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज जो कफ कोल्ड में बहुत काम आता है। कैरेट्स में विटामिन ए, एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा मात्रा में रहते हैं जो इम्यून सिस्टम को सपोर्ट करते हैं। पंपकिन के अंदर बीटा कैरोटीन और विटामिन सी बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं जो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं।